such a big shopper design ever knew. It looks like those car seat covers. She's like the new trendsetter in town, huh? Definitely. This is the last thing I thought ki hoga. Nahi hoga basically. Except my length, everything has changed. Can you believe ye outfit ban raha hai out of all of our pre-wedding looks? Oh! Hausla diye to kaam chal. Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another outfit from scratch video. After ages, I've decided that I am going to make an outfit from scratch. मेरे पास कोई occasion नहीं है बनाने के लिए. Last I made my birthday outfit from scratch in January, and that was for the Packet Sara launch. और तभी occasion था. और usually मेरे like family में या life में कुछ occasion होता है तो ही मैं outfit from scratch बनाती हूँ. But the occasion is the Ambani wedding. You guys, my internet feed is filled with Radhika Merchant's looks, and she looks breathtaking in all her outfits. Sare outfits itne unique hai, itne sundar hai, itne achhi tarike se she's carried everything off, and it's really inspired me to create one of her pre-wedding looks. Especially her wedding looks are very heavy, especially on the jewelry. So I think wedding look mujhe nahi create karna, because wedding wale outfits mere paas kafi bhari ban jate hai, and then I can't wear them. But her pre-wedding looks are so appropriate for me to wear to like a very fancy cocktail or a very fancy event. अगर मैं future में कभी invited हूँ, so I can actually use them. तो सारे उसके pre-wedding के जो looks हैं, I have collected it in one place, and I'm gonna pop some few images इधर. I really don't know कि मुझे market में क्या मिलेगा, कौन से fabrics मिलेंगे. I have done a little bit of digging and research, और मेरे सूत्रों के अनुसार मुझे पता चला है कि उनके fabrics majorly Adils and Anwar Ali से लिए गए हैं, because of course even if they're wearing big fat designers, the fabrics are through a lot of these local stores and local artisans only. Eventually तो लोकल टेलर्स ही बनाते हैं और फिर वो डिजाइनर का नाम छुप के आता है. सो आदिल्स एंड अनवर अलीज आर दी स्टोर्स इन बांद्रा आल्सो एंड लोखंडवाला आल्सो. सो आई एम गोना गो टू द लोखंडवाला वन इन आदिल्स एंड चेक कि उनके पास मटेरियल्स क्या सिमिलर है. मैं आज तक अपने आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच में कभी भी आई डोंट थिंक आदिल्स गई हूँ. आई हैव गॉन टू अनवर अलीज बांद्रा जब मैं मेरी फ्रेंड कृष्णा का कॉकटेल गाउन बना रही थी, बट आदिल्स आई हैव नॉट टेकन यू ऑल इन माई वीडियोज येट. सो इट विल बी फन टू सी व्हाट कलेक्शन दे हैव और उनके पास क्या फैब्रिक्स है जो हमको सबसे क्लोजेस्ट मिलेगा ना, वो गाउन हम वैसे हिसाब से देन वी विल मेक. सो दैट्स व्हाट आई हैव इन माइंड. आई एम नॉट रियली शॉर्ट लिस्टिंग यही बनाना है, बिकॉज आई डोंट हैव एन ओकेजन टू वेयर इट टू. आई एम लिटरली जस्ट डूइंग इट बिकॉज आई एम इंस्पायर्ड आफ्टर सो लॉन्ग टू क्रिएट एन आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच. आई ऑल्सो गॉट इंस्पायर्ड व्हेन आई सॉ आलिया भट्ट्स मेट गाला साड़ी. मुझे बहुत मन था बनाने का. मे बी ऑन सम अदर ओकेजन आई माइट मेक इट. यू आर मेकिंग द होम फ्रॉम स्क्रैच ऑल दीज मंथ्स, तो आउटफिट थोड़ा पीछे रह गया, बट आई होप यू आर एक्साइटेड. फैब्रिक शॉपिंग जाते हैं, देखते क्या मिल रहा है मार्केट में, और उस हिसाब से हम डिसाइड करेंगे हमको एक्जैक्टली कौन सा राधिका मर्चेंट का आउटफिट बनाना है. वी आर गोइंग टू आदिल्स लोखंडवाला मार्केट एंड we'll see what we can find there. Otherwise my second backup option is Glanz, jo main hamesha jati hu. So that also is a good option. I've honestly never shopped at Adils, so mujhe pata bhi nahi ki uske rates kya hoge. And I know in my mind ki mujhe kaun sa sabse zyada pasand aaya hai, and which I think I will get the most use out of if I make that outfit. So I've shortlisted that also. Let's see. कोई कपड़ा है आपके पास? हाँ, दो मिले.
ये गोल्डन, ये क्या चक्कर है, एक स्नेक प्रिंट है ना, दिखाएंगे ऊपर देख, और ये भी देखना है ये न्यूज़पेपर वाला, न्यूज़पेपर में ये एक ही वैरायटी है, दिस तो आई हैड टेकन फ्रॉम द टॉप, थोड़ा इसका थोड़ा वाइड है ना तो ये आपके पास ये एक ही है, नहीं इसका मैंने बना चुकी हूँ पहले स्कॉटन, आई होप द गोल्ड फॉइल वन वेयर विल बी स्टनिंग, सो बिग शॉप इट इज, आई नेवर न्यू, आई स्लीप इन ऑन दिस स्टोर, थैंक सो मच, किलर है, ओह माय गॉड, so here are our options, this one is there which I don't think will look that good on me because silver doesn't look good on me, this I just made the white birthday wala outfit just similar hai, so I'm not doing this, although her accessories are beautiful, this outfit is, I never even thought this was kapda and this is possible, this is very similar and he actually burns yeah but is silai gaya kaise wo ऑप्शन आई डिडंट लाइक, दिस इज ऑल्सो वेरी गुड, ये क्या कपड़ा है, it's organza but wo, but the main thing is it's very dicey shimmery. Yeah it's not necessarily will get and like, these I'm not a fan of, this I really like, this is the Met Gala look from Blake Lively, ye kapda hai aisa kuch similar, ye to ye nahi mila, यू गाइज ये गोल्ड का अंडरटोन भी कितना परफेक्ट है, आई जेन्युइनली नेवर थॉट कि ऐसा कपड़ा मिलेगा भी जिससे ये बन सकता है, लिटरली थॉट एनी अदर आउटफिट फ्रॉम हर प्री वेड वॉज पॉसिबल, ये सब तो बना ही सकते, ये सब बनाया भी है, लाइक सिमिलर ऑफकोर्स नॉट दैट ग्रैंड बट ऑल ऑफ दिस वुड बी पॉसिबल, बट इवन दिस इज ऑर्गेन्जा तो ये भी बना सकते हैं ऑर्गेन्जा से, ये न्यूज़पेपर प्रिंट मुझे एग्जैक्ट नहीं मिल रही है, द वन आई एम गेटिंग इज वेरी क्लोजली रिटन, अदरवाइज दिस वाज आल्सो वेरी पॉसिबल, मुझे लगा कि मैं ये बना पाऊंगी सबसे ज्यादा, बट दिस इज द आउटर वी माइट एंड अप मेकिंग बिकॉज़ वी गॉट द परफेक्ट गोल्ड फैब्रिक एंड अभी इसके लिए वी नीड लाइक अ व्हाइट लाइक्रा मटेरियल, बट लाइक्रा लाइक अ बॉडी, ये नीचे के लिए भी दिखा दो ना मुझे फैब्रिक, ये दोगे क्या, थोड़ा स्ट्रेचेबल ऑफ व्हाइट, बट प्योर व्हाइट में दो, ऑफ व्हाइट है, व्हाइट तो प्योर व्हाइट वो होगा ये, ऑलराइट, डज दिस हैव एनी स्ट्रेच टू इट, वेट, या क्या मटेरियल है ये अरमानी, बट वी विल नीड क्वाइट अ लॉट दिस बिकॉज़ वी नीड दिस ड्रामा दैट शी इज होल्डिंग, ओ दिस इज सच अ लुक, इट विल बी फन, नाउ आई एम एक्साइटेड, आप मंगा नहीं सकते सेम कपड़ा अगर हम बोले, उसमें आप देखिए बहुत नजदीक नजदीक लिखा है, इसमें से दूर दूर लिखा है, थोड़ा शिफॉन टाइप से, एंड ये डॉट डॉट भी ऊपर देखो ऐसा सीक्वेंस है, आई डोंट थिंक आई हैव एवर परचेज अ फैब्रिक सो फास्ट, बट वी गॉट लिटरली द परफेक्ट व्हाइट एंड गोल्डन, अजहर मुझे दूसरा ही भेज रहे थे कुछ ऐसे मटेरियल में चमकी वाला गोल्ड, आई विल पॉप अ फोटो ओवर हियर, बट दैट इज नॉट द वाइब गाइज, दिस इज द वाइब ऑफ द गोल्ड दैट राधिका मर्चेंट इज वेयरिंग, वी आर टेकिंग 1.5 meter ऑफ दिस फॉर द बॉडीज एंड 4.5 meter फॉर द ट्रेल प्लस द स्कर्ट ऑफ दिस, काट दो भैया लेट्स गो बिकॉज इट्स ट्यूब ना, नो स्लीव्स, नथिंग, हाँ तो क्या हुआ, उसने बोला नीचे और ऊपर दोनों 60 का पन्ना है ना, वो 60 नहीं दोनों सेम है 58 मतलब ऑलमोस्ट हो जाएगा, वो है मेरे पास सेम का, मैंने बनाया ही होगा, नहीं भैया मैंने बनाई बहुत पहले, मैंने बनाई थी सिमिलर, फिर मेरा सेम सेम हो जाएगा, to write a love letter for you and you write it, I'll draw it on the fabric, you lost your mind
अच्छा ओके शरण थैंक्स फोटो लाइट. अजहर वाज सेइंग ऐसा कुछ गोल्डन में लेने के लिए, बट ऐसा नहीं चाहिए गाइस. दिस इज नॉट द वाइब. दिस इज व्हाट वी पुट इन लहंगे का स्कर्ट एंड ऑल. दिस इज व्हाट राधिका मर्चेंट इज वेयरिंग, सो दिस इज व्हाट वी विल वेयर. शी इज लाइक द न्यू ट्रेंड सेटर इन टाउन ना, डेफिनेटली. आई नो यार, देयर इज नो स्कोप ऑफ क्रिटिसिज्म एट ऑल. So appropriate to function. Thank you. Guys, we've got our fabric. एक तो हाथ में अंकल के और एक मेरे पास है. Let's go make this fantastic outfit. इनके पास कितना collection है ना? I feel like I was living under a rock. And their service is also great. Like really, really sweet people inside. मैंने जैसे ही उनको इमेज दिखाया ही बोला ये तो है मैडम, ये जाओ आप ले लो. इतना इजी फैब्रिक शॉपिंग मैंने आज तक नहीं किया है. एंड द प्राइसेस वर आल्सो वेरी लाइक होलसेल के भाव वाले प्राइसेस ही है. इवन दो द मार्केट इज इन द शॉप इज इन लोखंडला मार्केट, द प्राइसेस आर नॉट एक्सॉर्बिटेंट. आई हैव पेड अ लॉट फॉर फैब्रिक इन द पास्ट. दीस प्राइसेस आर ग्रेट. अ फ्यू आवर्स लेटर हल्का हल्का सी चुन जैसा वो बायस में कटा है तो वही साल आ रहा है इसमें. या फिर मैं सोच रही थी अगर तुमको इससे नहीं बनाने का है तो दूसरे का बॉडी बना के इस पे खाली अस्तर तो लगेगा ना, कोई थिक अस्तर लगेगा क्योंकि इसका कैसे कपड़ा अच्छा नहीं लगेगा. चमकती हुई ऐसा दिख रहा है क्या ऐसा कुछ है? क्रिस क्रॉस जैसा है देखो, उसने बाल आगे रखी है ये फोटो में. बट ये देखो ऐसा एक जा रहा है और फिर नीचे से भी जा रहा है. और ये कट भी आना चाहिए नीचे और फिर ये वेस्ट. हाँ और नहीं वन पीस में उधर से जुड़ रहा है ना, यहाँ से देखो कहाँ जुड़ रहा है. नहीं जुड़ रहा है नहीं. हाँ दो पीस में बट आड़ा है. हाँ देखो स्लांट है. देखो ये ऐसा स्कर्ट में टेल जिसको चलोगे कैसे देखो. अरे चलने का किसको है, वीडियो शूट पार्टी के लिए पहनूंगी तो कटवा दूंगी. कलर मस्त मिला ना, क्या कपड़ा जाते के साथ मिल गया. आगे में कपड़े सब बहुत अच्छे अच्छे आए. तीसरे मारे तक गई. अजहर इज आस्किंग मी कि मैं बराबर खा रही हूँ कि नहीं, क्योंकि मेरा इतना वेट लॉस हो गया. मेरी जीन्स ढीली हो गई है. मैं अभी वीडियो क्लिप्स देख रही थी तो देखो ये मेरी बॉडी फिट जीन्स. ये सब भिजवा दो एक दिन फोटोग्राफर तक. यस थैंक यू वेरी मच. वही इरादे अभी थोड़ा और मेरा हो जाए आइडियल बॉडी वेट. वहीं से पहनोगे ना जहाँ पहले थे? क्योंकि वो कट जो है दूसरा वाला इधर आएगा. ऐसा तुम स्कर्ट जैसा बना रहे हो ना. हाँ. इधर से हाँ, वहीं से तो ये नाभी से. हाँ ठीक है यहाँ से एक्सेप्ट माय लेंथ एवरीथिंग हैज चेंज्ड इन मेजरमेंट्स. ये अभी तुम ऐसी भाषा में लिख के दो जो मैं अब दूसरे ब्रांड्स को भी भेज सकूं, बिकॉज मैं जो सोर्स भी कर रही हूँ सब कपड़े ढीले आ रहे हैं. अभी कम कपड़ा लगना चाहिए सर, वजन कम हुआ है. लहंगे का लेंथ जो लगता था 47-45 हो गया तो इंच कम हुआ था. लहंगे के लेंथ में कैसे कम हुआ? पहले यहाँ पहनते थे अभी नीचे हो गया. जितना बाहर है उतना ही लंबा है. Losing weight is very economical. A little later. I am so excited for this outfit from scratch to come to life. You all have no idea. मुझे लगा भी नहीं था कि वो golden वाला outfit possible भी होगा. Because that outfit literally when I saw it on her, I thought it's like a metal bodice because metal के भी outfits बनते हैं. You know the corset is metal and then नीचे का is कपड़ा. I just randomly entered the store with the PDF in my hand of all of Radhika Merchant's looks and I showed it to him and he was like, ये भी available है, ये भी available है, ये तो gold foil है, ये तो मिल जाएगा, आप ऊपर चले जाओ. And इतना fast कोई दुकान में nobody looked at a fabric and been like ye hai madam ye dikha do. I told you I had insider information on where Radhika Merchant got her fabric, so I knew that Adils and Anwar Ali's have the fabrics that Radhika Merchant wore. And maine bola na sab local shops or local artisans se hi aata hai. And like meri insider information ekdam perfect nikli. Itna perfect kapda mil raha hai. I'm so excited for Azhar to stitch this because wo kapda jada hai, that golden fabric is very thick. It almost feels like a like seat cover jo hota hai na, waisa wala like thoda sa thick material hai uska. So he's going to
स्टिच इट थोड़ा लूज एंड देन कम एंड देन टाइटन इट, बिकॉज इसमें अगर उन्होंने टाइट फिट कर दिया एंड इफ ही हैज टू रिमूव मार्जिन और समथिंग लाइक दैट, इफ ही हैज टू डू डबल टाका तो वो टाके दिख के आएंगे, सिलाई के मार्क्स दिख के आएंगे. सो ही हैज टू मेक इट टू माई बॉडी हाउ ही हैड डन विद माई बर्थडे आउटफिट. सो दिस इज गोइंग टू बी एन आइकॉनिक आउटफिट. लाइक सिलाई में काफी डिफिकल्टी हो सकती है बिकॉज द ड्रेप हैज टू बी परफेक्ट, द फिटिंग हैज टू बी परफेक्ट एंड आई एम जस्ट सो एक्साइटेड. आई डोंट नो हाउ इट्स गोइंग टू लुक और वो कितना परफेक्टली अजहर सिला पाएंगे बिकॉज आई डोंट नो हाउ राधिका बच्चन वोर इट वर्सेस दिस. बट कैन यू बिलीव ये आउटफिट बन रहा है आउट ऑफ ऑल ऑफ अ प्री वेडिंग लुक. बट इफ दिस वीडियो क्रॉसेस 1 million, we might just make another outfit from her pre-wed because her looks were iconic and now we know anything is possible in outfit from scratch. 3 days later, guys, we've hit a roadblock in the outfit. This is not working out. कुछ तो कर सकते हो ना, ऐसा कैसा दिख रहा है? जो चाहिए देख लो, इतना पिनो पार गए ना पूरा, इसमें होल वहां देखो नहीं टच आ रहा है. अगर अपन खाली उसको दूसरे कपड़े से पूरा ट्यूब टॉप जैसा बिठाए और इसको उस पे चिपकाएंगे, पूरा ट्यूब का उसे बना के ऊपर से ये फिट होएगा, लेकिन नहीं बैठ रहा, ये फीलिंग नहीं आ रहा है जो आना चाहिए. मेरे को इसी में करके चाहिए सर, इसी फैब्रिक का मजा है. मैं वही तो बोल रही हूँ तुमको, कब बना के नॉर्मल नहीं पसंद आएगा मेरे को, पता है ना, क्योंकि इसमें जैसा आ रहा है वो चीज नहीं बैठ रहा है. आपको खड़ा मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको ये समझ लो यहाँ से ये फिट कर रहे हैं, ये कैसा जा रहा है ऊपर इसके अंदर से, ये वाला पकड़ो जो हम प्लीटिंग करते हैं यहीं पे खत्म हो जा रहा है, इधर पे पूरा जाना चाहिए, इसके आगे जा ही नहीं रहा है. चाहे हम जितना बड़ा प्लेट मारेंगे ये नहीं, ऐसा हो जा रहा है, बिल्कुल नहीं आ रहा है जो आना चाहिए. अगर हम इतना भी दे रहे हैं तो भी नहीं आ रहा है. और यही चीज थोड़ा सा कपड़ा सॉफ्टनेस होता ना पूरा यहाँ पे जाता है. नहीं तो बट ये वही चीज ये साइड पे करो, प्लीट दो साइड प्लीट वो साइड भी करो तो वो फोल्ड आएगा. दोनों साइड प्लीट नहीं है उसमें. हाँ नहीं नहीं उसमें नहीं है, बट अपने को वर्क कर थोड़ा अपने हिसाब से वर्जन बनाना पड़ेगा ना. किधर है इसमें भी पूरा देखो, पिन अप करके पूरा होल हो गया, देखो नहीं बैठ रहा है. मेरे को ये कपड़े का जो शाइन है ना एग्जैक्ट उसके कपड़े का, अगर अपन टाइट ट्यूब नहीं मिलेगा, वो जो तुम बोल रहे हो वो एकदम वो झटा टैकी मटेरियल है, सॉफ्ट जिससे सिलाई बैठता है, जिससे प्लीट मिलता है, ऐसे ही लेजर काटा है, स्ट्रेच रहता है, सेम मटेरियल में यूज किया हूं तभी मैं बता रहा हूं. ये बहुत मोटा हो गया, बहुत ज्यादा मोटा जो है रेजिन है. मैं बोली ना कार सीट का मटेरियल जैसे, मैं उन लोगों को पूछी, वो लोग बोले नहीं टेलर सिला देगा. अच्छा ये बताओ, आपको दो दो पैनल दिखा रहा हूँ, इतना परेशान हुआ कल पूरे दिन में ये काम नहीं हुआ, नीचे का पूरा रेडी करके रखा हूँ, यहाँ से पूरा जो व्हाइट वाला है घेरा रेडी करके रखा हूँ. यहाँ से जब प्लीट करोगे ना अपने को सेम चाहिए, आउटफिट सेम चाहिए, बट थोड़ा गेटअप अपना अलग चलेगा. यहाँ से प्लीट करो, यहाँ प्लीट लाने के लिए इधर भी करोगे तो वो फोल्ड आएगा. आप नहीं समझ रहे हो, पिक्चर नहीं देख रहे हो बिल्कुल. नहीं वो बोल रही है सेम मत रिक्रिएट करो. अभी देखो ये मैंने उल्टा लगाया तो भी यहीं पे खत्म हो जा रहा है, ऊपर तक जो जाना चाहिए ना कि यहाँ पे एकदम पतला हो के फिर यहाँ चौड़ा हो. हाँ तो इधर से करो, उसमें वो जो पेन है उसमें मेटल पेन है, वो ये फैब्रिक भी नहीं है. बंदी ने जो पेन है वो मेटल है, ये फैब्रिक नहीं है. जो कट यहाँ से घूम रहा है ना, ये कट बिल्कुल नहीं घूम पा रहा है, पॉइंटेड सर ये मेटल है. बट मैं हाँ ये कास्ट है मेरे ख्याल से, अगर ये कपड़ा नहीं है, ये कास्ट है, मेटल कास्टिंग. हाँ तो अपन उसको खाली एक वी नेक दे देते हैं ना और एक स्लांट देते, एसिमेट्रिक कट और दो प्लीट देंगे. मैं वही तो तुमको बोल रही थी कि कम प्लीट देते हैं. इसने तो कुछ बहुत बड़ा डिजाइनर का मेटल वेटल का कास्ट बना के वैसा कपड़ा गेटअप आना चाहिए. बाकी मैं तुम्हारे साथ चल के देखने रेडी हूँ जो तुम कपड़ा बोल रहे हो, बट मेरे को नहीं लगता है वो ये फिनिश देगा, वो ये फॉइल फिनिश नहीं देगा. मैं आपको बता रहा हूँ सूट का काम किया था सेम. दिखाओ मुझे अगर फोटो है तो. एकदम लाइट गेदर आपको दिखाया ना पिक्चर, लाइट गेदर एकदम मारा हुआ था. मैं वही तो बोल रही हूँ कम चलेगा, तुम सेम मत दो मेरे को, ऐसा कुछ दो जो अच्छा लगे बट सेम मत दो. मैं ये तुमको पहले भी बोली कि मेरे को मालूम है सेम नहीं आएगा, बट अपन कट्स के साथ खेलते हैं ना. तुम गला ही मेरे को एसिमेट्रिक दो जैसा उसका गला है और नीचे से एसिमेट्रिक दो. ये देखो हाँ एक बार और ले जाके प्रयास. हाँ प्रयास करो, प्रयास एक साइड से मत करो, ऐसे करो दोनों साइड से करो ना तो ऐसे. इट्स लाइक वी आर गिविंग अ पेप टॉक राइट नाउ, लाइक यू कैन डू इट, यू कैन डू इट. अरे वो फैशन डिजाइन स्टूडेंट है, पूरा पॉइंटेड बन के सब बल्कि बल्कि उठ रहा है.
हमारे पास मैंने क्यों नहीं 36 साइज का तो अपन इधर से भी तो दबाएंगे ना उसको इस साइड से जब ये बल्कि होएगा तो ये दिखेगा बदन पे ये समझ लो कि ये पार्ट ऐसा जा रहा है ये पार्ट इधर से निकल के आ रहा है ऐसा हाँ। और दूसरा पार्ट इसके अंदर से जा रहा है तो यहाँ के पॉइंटेड बन रहा है करेक्ट लेकिन ये चीज जो है ये सेट नहीं हो पा रहा है तो तुम एक काम करो इधर प्लीट मत दो इधर मत दो प्लीट नीचे दो बिल्कुल नहीं सेट हो पा रहा है ये देखो ऐसा पॉइंटेड बन रहा है ये जो बोल रहे हो तुम पॉइंटेड बुरा नहीं लग रहा ये बुरा नहीं लग रहा तुमको कप्स नहीं डालने की है मैं अंदर से अपने हिसाब से पहन लूंगी बट तुम कप्स मत डालो ये बैठेगा ये बुरा क्या लग रहा है ये तो मेटल रिफ्लेक्शन लग रहा है तो ये देखो तुम एक ही प्लीट दो और फिर इधर तुम ये काट दो और जो तुम बोल रहे हो दूसरा कपड़ा दूसरी साइड के ले लो और नीचे मेरे को ऐसा बहुत सारी प्लीट्स मत दो पहले एक ही मांग फिर अपन देखते हैं अगर अपने को और चाहिए नहीं चाहिए तुम ही तो बोल रहे थे छोटा छोटा करके अपन लेके आएंगे सारी चीजें प्रेस किया है ये सिर्फ देख ले रहे हो इसमें कितना देखो देखो उसमें जो ये माइनर माइनर प्लीट है ना वो मेरे को चाहिए ही नहीं सिर्फ ये ही दो तुम मेरे को ये एक प्लीट दो और फिर एक दूसरे साइड से कपड़ा लो और नीचे का टेढ़ा दो पहले अपन इतना बनाते हैं पार्ट बाय पार्ट ठीक है देखो तुम पूरी कोशिश करो आज अगर नहीं होता है ना तो फिर मैं चलती हूँ तुम्हारे शाम को आज और अपन वो दूसरा वाला देखते जो तुम बोल रहे हो मेरे को देखने में कुछ तकलीफ नहीं एक मीटर ही तो कपड़ा है बाकी नीचे का पूरा रेडी कर दिया कौन से ये फिट करना है बस तुम आधा दिन अभी ट्राई करो नहीं होता तो शाम को अपन दूसरा कपड़ा ले लेंगे बट कोशिश करो कोशिश करो अभी बताया 19-20 नहीं चलेगा अपन डिजाइन अलग बनाएंगे अरे वर्ड 19-20 गिव्स मी ट्रॉमा और ये जो थोड़ा सा उठ रहा है ये दिक्कत कर रहा है मुझे उन्होंने बोला ना चलेगा वो चलेगा वो उसका कपड़ा इज मेड वो उसकी बॉडी पे बना है फिर अपन दूसरा कपड़ा देखते हैं शाम को अगर नहीं मिले मेरे पास ये वाला मटेरियल जो मैंने आपको दिखाया वाला मटेरियल एक मीटर होगा उसका भी फिर वो तो एकदम ही टैकी है वो तो हम यूज ही नहीं करना वो बनाने का ही नहीं है मेटल लाइक्रा आता है सेम ऐसे ही रिग्जीन का ही रहता है सेम वो थोड़ा स्ट्रेच रहता है पतला रहता है जैसा इस पे साइनिंग दिख रही है सेम चलने का है क्या अभी देख लेंगे अगर उसके पास होना चाहिए क्योंकि कलर सेम चाहिए ना यही सेम शाइन चाहिए फिनिश चाहिए ऊपर का सेम फिनिश ये देखते के साथ में समझ गई थी ये कपड़ा गेटअप आएगा ठीक है थैंक यू के सिलाई में ही त्रास देने वाला कपड़ा है बड़ा भी दिखता है अजहर प्लीज बोलो कि तुम सक्सेसफुल हो एकदम सक्सेसफुल हो अरे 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 बना ना फाइनली मस्त लग रहा है अजहर यही तो मैं बोल रही थी वी नेक और प्लीट्स वाव लग रहा है वो जिप भी डालो इतनी अच्छी क्वालिटी की पीछे एकदम क्लास अरे अरे ओ डैम बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा ये जोड़े तुमने इससे ये स्कर्ट का ऊपरी भाग बना दिया बट इसको थोड़ा कट नहीं देना था आप पहनो कट करो वो इसी दिखेगा जो आ रहा है ना यहाँ से हल्का सा हाँ अच्छा ठीक है पहन के आ रही हूँ मैं यहाँ से कम I'm so excited for this. Oh my God, Sharon, अभी निकली है 9:30 बजी है All right, are we ready for trial number one? There's a lot of घेरा of course, इतना नहीं रखना है देखना पड़ेगा edges में finishing भी नहीं हुई है But the top has come out perfect. The top looks perfect. I was in a shoot, which is why मेरा ऐसा South Indian जैसा base makeup कर रखा है done an Indian glam. देखो सही लग रहा है टॉप सही लग रहा है बट अभी ये नहीं सही लग रहा है ये उसका ऐसा नहीं था लुक थोड़ा क्रॉस करो क्रॉस और शॉर्ट इन भी करो मतलब उसने तो लिटरली एक्चुअली मेरे को लग रहा है उसके दो टुकड़े ऊपर के ही थे स्कर्ट से ज्वाइन नहीं था ठीक है अगर तुमने ज्वाइन भी किया तो चलेगा मेरे को बट तुम मुझे इधर थोड़ा गैदर दे सकते हो क्या और इतना ही चाहिए अच्छा ठीक है बट इतना ही दो
बहुत कम चाहिए, इधर तक ही चाहिए। ये और काट दो ऐसा, बहुत काट दो तो वो लुक आएगा। एक बार मिरर में देख लो ना, बड़ा मिरर है अपने पास। हाँ लंबा मिरर है, बट ये तो तुमने कुछ फिनिशिंग ही नहीं, मैं चल भी नहीं पा रही हूँ। ये वो मरमेड वाला लुक ही नहीं आ रहा है क्योंकि इतना वो वो तो मैं कर लूंगी। पैर निकाल लो पहले, एक ही पार्ट पकड़ाऊंगा, आपको चलने में दिक्कत नहीं होगी। ये जो लुक इधर का आना है ना वो नहीं आ रहा है, वो ऐसा लग रहा है स्कर्ट के नीचे स्कर्ट पहन लो हाथ में। हाँ अब आराम से चलो, कोई दिक्कत। अब मुझे इसका रेफरेंस भी चाहिए। ये लेंथ और कम करता हूँ, ये बहुत ज्यादा लेंथ है, ठीक है। हाँ पहली चीज, और फिर उसके बाद इसको फिनिश करता हूँ। हाँ ये फिनिशिंग बचे हुए, ये जो है यहाँ से इतना लेंथ, ये प्लेट जो दिख रहा है इससे थोड़ा नीचे, यहाँ से पूरा यहाँ तक इसका क्रॉस में। तो जिप इतनी लंबी दी हो तो क्या करोगे उसका? कोई दिक्कत नहीं करेगा वो, मैं उतना ही काटूंगा, ये जितना ये जा रहा है ना। हाँ। क्रॉस में काट के निकाल। अच्छा ऐसा जाओगे। हाँ। बट मेरे को बहुत कम चाहिए, देखो उसका मैं फोटो एक और बार खोलती हूँ तुम्हारे लिए। देखो बहुत ही कम है उसका, पेट पे से आ रहा है और बहुत कम है, तो अपना बहुत ज्यादा है, एकदम बेल्टेड रखना है। वो मैं जिप को थोड़ा छोड़ कर दूंगा, उसका टेंशन नहीं, जिप का भी जा रहा है ना। हाँ। तो छोटा हो जाएगा जिप, यहाँ तक जो दिया हो ना ये बंद भी कर सकते हैं, उसका कोई दिक्कत नहीं है अपने को। अच्छा तो ये तुम क्रिस क्रॉस, तो क्योंकि इधर देखो प्लीट भी मिली है अपने को, तो अपने को ये चूनी मेंटेन रखने का, बट काफी मार्किंग कर दो, मुझे मार्किंग करके दिखाओ। और ये टॉप का फिटिंग परफेक्ट है, बट इसका मार्जिन काट दो क्योंकि ये बल्की लग रहा है साइड पे, इस साइड में थोड़ा सा ये टाइट करो, क्या आधा इंच यहाँ से कर सकते हो, फिटिंग नहीं आ रहा, टाइट तो हो जाएगा। अभी सामने से देखो जरा बैठ रहा है क्या ये? हाँ बैठ रहा है, सामने बैठ तो अभी भी रहा है। ये बॉडी में ऐसा फैब्रिक है ना, चिपक जाता है बॉडी। हाँ और इसका जो पीछे का जो भी है ना, ये सिलाई जहाँ मारे हो मार्जिन की, वो हाँ क्योंकि वो चुभ रही है मेरे को। मस्त लग, मस्त रहा है, इसको तो मैं जीन्स के साथ पहन के इवेंट्स पे भी पहन सकती हूँ। टॉप तो मस्त मस्त बना है, जो टॉप का डर था तुमको वही मस्त बना। मैं बैठ ही नहीं रहा था, मैं उस दिन आया ना, आपको पता है कि नहीं बैठ रहा, आप हौसला दिए तो काम सब। मोटिवेशनल स्पीकर बन दूंगी मैं लोगों के लिए। तो फिनिशिंग चाहिए क्योंकि ये जो मरमेड का लुक है ना उसकी स्कर्ट का, वो अपने को नहीं मिल रहा है करंटली, एकदम ये जो फ्लैट गिर रही है स्कर्ट। ये तो फ्लैट गिर रहा है, उनका भी फ्लैट ही है वो वॉक कर। बट मेरे को थोड़ा इधर टाइट दे दो ना बॉडी पे, थोड़ा मरमेड लुक चाहिए मेरे को। और ये पार्ट सिर्फ उन्होंने ऐसा उठा। हाँ वो तो फोटो में मैं भी ले करूंगा। ये पार्ट जब आप उठा लोगे तो जो ये पलटी हो रहा है पलटी नहीं करेगा। चलेगा वो, मैं समझ गई ड्रेप। मेरे को इधर थोड़ा फिटिंग चाहिए, हर जगह मेरे को थोड़ा थोड़ा फिटिंग चाहिए। ये मेरे को थोड़ा मोमेड लुक दो नीज तक, इसको कट दो और इसकी अंदर की मार्जिन काटो, ये बराबर है वेस्ट पे, बट ये टाइटन करो ना नीज तक, थोड़ा लुक आने दो। हाँ फिश कट में लो, अभी बहुत वियर्ड लग रहा है, ऐसा लग रहा है धोती जैसा पहना है। तुमको मार्किंग नहीं करनी, मेरे को कट की मार्किंग चाहिए। मैं देख लिया हूँ ये जो प्लीट है ना, अभी क्या चीज से मार्किंग करो, कोई चीज मार्कर दूंगी तुमको, परमानेंट मार जाएगा, नहीं निकलेगा ना धोने पे। नहीं बट तुम उधर ही कट मारोगे ना, एक दो देखता हूँ। काजल दू? काजल हाँ जो निकल जाएगा, ये तो इसमें ना पकड़ ले, व्हाइट वाले में दिक्कत नहीं करेगा। नहीं व्हाइट पे काजल मत मारो, गोल्ड पे मारो, गोल्ड पे चले जाएगा, लपेट के लेके जाने तो लग जाएगा ना। अच्छा ओ तो फिर तो कुछ भी नहीं दे सकते, व्हाइट पे भी लगेगा। इसको मैं थोड़ा नीचे ही पहनूंगी, ये टॉप का लेंथ परफेक्ट है, मार्जिन निकाल दो, थोड़ी फिटिंग इधर, फिश कट इधर, हो जाएगा कल तक, दिक्कत नहीं कल तक। A few inches later. यहाँ से लेंथ ऊपर चढ़ाता हूँ। हाँ। यहाँ से जाने देता हूँ, जिप चाहे लिफ्ट में लेना चाहे। हाँ। तो यूजुअल जिप दिखने वाला चलेगा चलेगा, क्योंकि अदरवाइज द ऑप्शन वाज कि ये पूरी प्लेट रखते थे और ये छोटा कर देते, बट अगर जिप छोटी हो गई तो इट्स नॉट क्लाइंबिंग अप और डाउन। कहाँ से कहाँ जाएंगे? यहाँ से छोटा करेंगे, ये पार्ट को इतना रखेंगे, ये पार्ट को नीचे, बट अपनी सब प्लीट्स का शो चला जाएगा। पीछे भी प्लीट है, मालूम है पीछे, अगर आप घुमाओगे तो दोनों सेम डायरेक्शन दिखेंगे, जैसे आगे प्लेट रखा हूँ वैसे पीछे। तो इसको मैं पीछे भी पहन सकती थी ना, पीछे जिप करके? नहीं पीछे नहीं, ये साइड में, क्योंकि तुम कट मार रहे हो। ओके ओके ठीक है, जिप लंबी रखो वरना पहनना है मुश्किल हो जाएगा। I checked, if I keep the zip only this much, if he keeps and he cuts it, then I will not be able to pull it down or up, and that's making it impossible to wear, so we gotta make it practical. हाँ बैक का ये पार्ट बराबर है इसका, बैक नीचे का है तो बैठ के देखो बराबर बैठ रहा है, बैठने हो रहा है। यस क्योंकि ये तुम और शॉर्ट करोगे ना, इधर से रिस्ट्रिक्शन आ रहा है, उसको कर दो शॉर्ट। आई एम एक्साइटेड फॉर दिस आउटफिट, ये बहुत ज्यादा चुभ रहा है अंदर का। खोल के इसको पहले यहाँ से यहाँ तक ऐसे चीरो करो, इसके ऊपर पट्टी उट्टी कुछ करना पड़ेगा। अंदर तुमने अस्तर मारे हो ना, और कप्स भी है, कितना मोटा है देखो, मालूम है बट शो आ रहा है। यस गुड जॉब अजहर, अभी कल तक फिटिंग कर दो जिप, तो क्या डालो अजहर मतलब।
एकदम डिजाइनर बोला काम फुर्सत में टाइम मिला अच्छा खासा बनाने का यस यस फजी व्हाट शी डूइंग कम आउट शट यू मेकिंग क्लीन क्लीन कम आउट कम बेबी कम कम आई गिव यू नम नम कम शनि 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 गिव नम ए ए आराम से आराम से आराम से आराम से अरे बप्पू शोपा ये पिक्टियो आप एंड कैप्टियो हाँ नहीं बुखार है उसको बच्चों 24 hours later. मम्मी मेरा ये आउटफिट नहीं देखी तुमने नहीं My golden metal look. फिश कट दिए इसको हाँ टाइट किया ना मैंने यहाँ से अंदर से टाइट करके मार दिया ठीक है ट्राई कर ये नीचे का है बट उसका आउटफिट रिक्रिएट हो रहा है ना किसका ऐसे ही था उसका राधिका मर्चेंट का मैं ट्राई करके आती हूँ तुमको समझेगा गाइस फाइनल फिटिंग हो गई है एंड अजहर हैज मैनेज्ड टू मेक दिस कट हैपन द अदर कट ऑन दिस एंड विच राधिका एज आई थिंक इट्स डेफिनेटली लाइक मेटल एंड इट्स नॉट रियली अ कपड़ा सो दिस वी मैनेज टू डू नीचे से एंड गिव इट द सिल्वर आई लव द टॉप बिकॉज टॉप में को पता है कि आई कैन वेयर इट इवन विद लाइक जीन्स एंड स्कर्ट स्टाइल दिस टॉप इन सो मेनी वेज द टॉप का प्लीटिंग इतना मुश्किल था तो भी वो मेटल बॉडी इफेक्ट आया हाउ इज इट लुकिंग This? I'll show you her look so you'll know. तुमने वो लुक ही नहीं देखी हो ना याद नहीं है मतलब बहुत सारे लुक्स थे ना लुक करेक्ट हम लोग को भी नहीं मालूम था बट अच्छा है अच्छा बनाया ये कपड़ा कितना मुश्किल था फॉर हिम टू मेक लुक्स गुड या इट लुक्स गुड या आई विल सेंड यू फोटोज टुमारो व्हेन आई स्टाइल इट तो नीचे का वो क्या करने वाली इट्स इन माय हैंड लाइक दिस क्योंकि उसके फोटोज वैसे है बट प्रैक्टिकली स्पीकिंग जब मुझे पहनना है आई एम गोना गेट इट लाइक फिश कट छोटू क्योंकि इतना लंबा ट्रेल इज इम्प्रैक्टिकल बट वाज इट प्लेन द ट्रेल और यू प्लेन ओनली नहीं उस नहीं नहीं ये मटेरियल था और उसका ऐसा बॉडी हगिंग जैसा था ना बट नॉट फुल और उसने नीचे से हाथ में पकड़ी थी अभी पीछे उसके लोग थे उसको पकड़ के देने के क्या था मुझे नहीं मालूम मैं गई नहीं थी ना शादी में तो ये वाली तो जामनगर वाली वेडिंग फंक्शन में था मेरे को नीचे का ही मजा नहीं आ रहा जैसे मेरे को ऐसा लग रहा है बहुत बॉक्सी गिर रहा है नीचे का स्कर्ट ये वाइट वाला पार्ट और वो कपड़ा जो उनका पूरा फुल स्ट्रेचेबल है और साटन जो कौन सा ये तुम बोल रहे हो ये नीचे वाला हाँ वो फिटेड इम्पोर्टेड मटेरियल अलग ही है अच्छा ये अपन और नहीं ले वे नीचे टेपरिंग नहीं हो पा रहा है वो नहीं हो रहा है नहीं फिर बाहर फेंक दे रहा है इसको ये देख नहीं रहो यहाँ से मैंने पूरा टाइट किया क्या करोगे बाद में इसको पैंट बना दूंगा जैसे पैंट स्टाइल बनता है ना बॉटम्स बेल बॉटम बट दिस स्कर्ट के साथ नहीं मैं तो सोच रही थी अपन शॉर्ट स्कर्ट काटते प्रैक्टिकल बनाने के लिए या तो इसको और पतला कर देंगे अपन उसको बेल्ट लुक देंगे इसको रीमॉडल भी करना चाहिए अपने गाइस यू ऑल वांट टू सी अ पार्ट टू लेट मी नो इन द कमेंट्स बिकॉज़ द मेन थिंग इज जो उसका नीचे का वो चून है एंड दैट होल मॉडल फील जो आ रहा है वो हाथ में पकड़ के दैट्स ओनली कमिंग बिकॉज उसने हाथ में पकड़ के वैसे फोटोज लिए रियली वी नीड द टी फ्रॉम राधिका मर्चेंट की उसने पहना कैसे था इतना सारा घेरे वाला आउटफिट Like what exactly do you do with this? How do you kick and walk? Because this is so clumsy looking. वॉक नहीं कर सकते उसकी क्या अंगूठी पे बांधे थे उन लोग नहीं कपड़ा फंक्शन के लिए खाली फोटो लिए होंगे खाली फोटो के लिए है वो दैट्स द टी ऑन दिस आउटफिट हुआ कि नहीं अजहर सही हो गई जिप सही तुम्हारी महंगी वाली जिप ने गिव अप किया था थोड़ा सा 450 का जिप दिया है मेरी शादी में वो सेम आउटफिट मेरे को असली सोने में चाहिए असली सोने में वो बनेगा नहीं ना बेटा ऐसा वो लपेटने के लिए ऐसा उसका ब्रिटिश और कास्ट या ऐसी कुछ था क्या सोने का बनता है ना सोने का कपड़ा देखो अजहर बैठा है इधर तुम खाली माल मसाला इन्फ्लुएंस मत हो जा अंबानी के शादी से द नेक्स्ट मॉर्निंग गुड मॉर्निंग यू गाइस इट इज सैटरडे एंड वी आर शूटिंग टुडे वी आर शूटिंग फॉर द राधिका मर्चेंट आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच I was so excited to make it and film it in the week that her wedding got over. My hair looks a mess because kal raat ko maine baal dhoye hain and today I'm getting my hair styled after ages. Like I've not gotten my hair styled. I don't think this whole year I've gotten my hair heat styled properly. After the pack Sara, I did not get it heat styled. So today we are getting it heat styled for the shoot. So I washed it achhe se because I want those big wavy hair like she has. I can't even hear myself. I'm that much in sleep. My coffee is over here and my ice roller is over here to remove the puffiness from my face. First, I'm gonna detangle my hair. So
stylist can start on my hair. He's also very, very good, but most often than not, whenever I contact him, he's unavailable. Just like Preksha. Preksha is also most often than not. A little later. Suddenly became very dark outside. Barish puri full force mein wapas shuru ho gayi hai, but I'm done with my glam and I love how my makeup looks. I've made it very customized to main kaisi dikhungi achhi wo makeup mein, because her eyes are very big, so she's gone for a super intense smoky eye. I really like this hair also. Oh, I didn't even know I have these earrings. Wow, this is so perfect. Look guys. Basically khali outfit shoot karne, I won't take more than 30 minutes, but the prep took me 9 a.m. to what is the time now? 9:30 we started and we are still not done. I'm wearing these beautiful gold earrings. It's from Ishkara if I'm not wrong. We don't have traditional only gold kara. Then there is some kundan na, show me more. उसमें भी कुछ तो वर्क है, उसके दो ही फोटो रिलीज हुए. ये आउटफिट इतना मुश्किल हो रहा है टू ब्रेक डाउन द लुक. ए फ्यू मिनट्स लेटर अभी इधर से बस साइड से उठाना. नो शी इज होल्डिंग टुवर्ड्स द बैक. दैट इज हर पोज. व्हाट शी इज होल्डिंग टुवर्ड्स द बैक, इट्स ऑल अबाउट वेयर हर हैंड इज व्हेन शी पोजेस. It's all about that. I'll also have to hold sides only, just sides. So that pleated look comes because of the side. She posed like that, no? So she was. So you don't hold it. You again attach it to your ring. That's what we'll do. Because she's just keeping her hand, and it's just very freely. But it's such a thick cloth to attach to a ring. No, trying to put this khacha in my ring so that I don't have to hold it in my photos. It's a very impractical outfit, I must say. This is the ring which is attached to a safety pin on the edge, and then I'm gonna wear this ring in the middle finger. I hope it works. Phir bhi pakadna to padega slightly, but yeah, it gives a certain sort of draping. This is Radhika Mochan's kada, and this is the closest thing I have to it. I think this does work. Okay, this is a close up on the hair and makeup. Hair is taking some fixing last minute. Love how the makeup has turned out. I love how the hair is also tying together. This is the makeup I've done. Radhika's eyes were very, very smoky, like super smoked out. Maine thoda kam smoky rakha hai only on the lower lashes because I have smaller eyes and she has really big eyes. So I've done it as per what looks good on me. But yeah, it's an intense brown look. You glance your everlasting light. Met your eyes, raise a sharp cut through the crowd. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all to. Still alive.
Anyway guys, that is it for my outfit from scratch inspired by Radhika Merchant's pre-wedding outfit. This is the outfit she wore during one of her functions on the cruise that the Ambanis had for their pre-wedding, not the wedding. And this was quite the outfit. Like, mujhe laga bhi nahi tha ki I could actually make this come to life. This is a grey sling couture outfit that Radhika is wearing and it was styled by Riya Kapoor. So the niche ka fabric is a very, very flowy, very designer. The whole outfit is molded to her body that she was wearing. So the upper ka portion that she's wearing is actually some aerospace technology ka aluminium, which is molded to her body and looks like it's dripped, but it is not kapda at all. Luckily, mujhe same kapda mil gaya and it is giving the same effect. And my tailor had a hard time stitching the top, you all saw that. But phir bhi, it looks, I think, you know, 19-20 ka farak, especially on the top. The body part, I don't think I got it exactly right. So I would rate my personal body wala, niche wala part like a 5/10 because the skirt ka material, I feel like hum log aur flowy material le sakte the taki wo thoda aur pleated or aur draped lage meri body ko acche se hug karte hue jaye. That is currently not coming. It's looking a little boxy niche se, and the gold portion also niche ka, it's not exactly like that because it's not aluminium and it's not molded like that. But overall, I think the outfit, the get up, the hair, the makeup, everything has come together so nicely. So overall as a look, personally I really like it. It is not practical for sure. Main is outfit ko revamp karungi apne liye practical banane ke liye. If you want to see that video, let me know in the comment section. Aapko ye outfit kaisa laga? That also you let me know in the comment section. How much would you rate this outfit recreation? It was not even kapda that we were creating from. It was aluminium aur humne usko kapde mein banaya hai. Huge props to my tailor as always. He comes through. I'm going to leave his details in the description box for you. And now coming to the outfit total, y'all always want to know how much did I pay for this outfit. Overall, mujhe kapda upar ka maine 1.5 meter liya, 1.5 meter. The gold fabric was somewhere around 2000, roughly 1850 mein pada after discount. And niche ka fabric was 1250 and wo humne 4.5 meter ka pada liya tha. Overall, the bill over there was 7500 and I bargained, so I got it for 7000, the kapda only. The stitching work of the tailor, I'm not going to reveal because har ek tailor aapko alag bhav dega. And honestly, I don't like to reveal freelancer costs because they charge me something else, they charge other people something else because I give them regular business, which is why I don't reveal freelancer costs of anybody, not my interior designer, not my tailor, not my hairstylist. Nobody's costs are revealed on my channel for that very reason. But yeah, I hope you all enjoyed watching this outfit from scratch. If you like this video, don't forget a big thumbs up. For today's video, Saskaw Shower goes to Vonim Sharu. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be a part of next video, Saskaw Shower, you know what to do. Subscribe button, bell icon right next to it, and also comment down below saying hashtag Sarah Squad and join us part of my next video, Sarah Squad Shop. I will see you guys very soon in another video. Bye guys, love you. Mwah.